हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। लास्ट टाइम मैंने एक क्वेश्चन किया था आप लोगों को एक तंदूर ओवन के बारे में कि उसका टेम्परेचर कितना रहना चाहिए। आज उसी के आंसर के लिए आया हूँ। एक्चुअली तंदूर ओवन का जो है टेम्परेचर है 480 प्लस सेल्सियस उसका टेम्परेचर रहना चाहिए। याद रहे 480 सेल्सियस उसका टेम्परेचर रहना चाहिए, उसी में आपका प्रॉपर से प्रोडक्शन निकल सकता है। एक और वीडियो लेके आएंगे जो नए ब्लॉग। तो सेली ओवन का टेम्परेचर इतना रहना चाहिए 480 प्लस इसका वो सेल्सियस रहना चाहिए टेम्परेचर। तो उसी में आपका प्रोडक्शन में एकदम परफेक्ट और अच्छा निकलेगा, जिससे आपका प्रोडक्शन की अच्छे से फीडबैक आएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। शेफ रमेश 99।